अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर ब्रांड न्यू ब्लॉग। वी आर ब्लॉगस्टर्स एंड दिस इज़ आवर चैनल। तो काफ़ी दिनों के बाद ब्लॉग बन रहा है। उसकी वजह यह है कि काम में इतने ज़्यादा बिजी थे कि काफ़ी टाइम से ब्लॉग बनाने का टाइम नहीं था मिल रहा, और अभी फाइनली काम ख़त्म हो गया। तो एक छोटा सा टूर प्लान किया है जिसमें जाके हम सारे करेंगे कैंपिंग। कैंपिंग का प्लान है, और दिस इज़ फर्स्ट टाइम कि हम लोग बाइक्स पे जाएंगे। इससे पहले बाइक्स पे कभी भी नहीं हमने टूर किया, तो ये बाइक्स का रोड टूर होगा। और 1.5 घंटा सफ़र करने के बाद हमारी फाइनल बाइक यहाँ पे पंचर हो गई है, और दूर दूर तक शहर का नामो निशान नहीं यहाँ पे। कील हमारी बाइक को ही लगना था, कील। दूसरा किधर आ गए हैं, ये भी आ गए हैं, और वो एक चौथी बाइक भी हमारी आ गई है वापस, जो कि कुछ ज़्यादा स्पीड में निकले हुए थे। आगे हो गई पंचर बाइक। ये लो, पंचर लगवा के आ गए हैं। ये हमारा तीसरा स्टॉप है। तीसरे स्टॉप पे ये पीने के लिए आए हैं यहाँ पे, सरदाई, और थोड़ी सी रेस्ट हो रही है। चलो यार, पकड़ो सामान वगैरह, पकड़ो, निकलो अब। चलो यार, अभी हमने जो क्लिप अपलोड करना है उसमें ये सारा सेटअप आएगा। फाइनली 6 घंटे के बाद अपने पॉइंट पे पहुंच गए हैं, और यहाँ की इस जगह पे हम लोग आए हैं, और यहाँ पे हमारे अलावा यहाँ पे कोई भी नहीं है। यहाँ पे भी हम लोगों ने एक चूल्हा बनाना है, इन्हीं ईंटों के साथ बनाएंगे आग लगाने के लिए, और अभी टेंट लगाने की तैयारी कर रहे हैं। अभी यहाँ पे टेंट लगेगा। ये वाला जो है, इसको मैं फूल कह रहा हूँ, वैसे मुझे पता नहीं है कि इसे कहते क्या है। इस तरह का जो है, अभी एक एक शॉपर लेके सारे जाएंगे, और क्योंकि रात में यहाँ पे रुकना है, रात में यहाँ पे ठंड भी होगी, और कैंपिंग में आग तो मस्ट है। आग लगाने के लिए ये चाहिए, और ये जो है ना पेट्रोल का काम करता है, और काफ़ी देर तक आग को लगाए रखता है। तो तकरीबन हम लोगों ने कोई 6-7 शॉपर भर के अभी जाएंगे। यहाँ पे टेंट लगाने के बाद ये सारे इकट्ठे करेंगे, रात के लिए अपनी तैयारी करेंगे। 2 लड़के जाएंगे, चिकन वगैरह सारा सामान ले आएंगे, और अभी पहले थोड़ी सी रेस्ट करेंगे, उसके बाद इस ब्लॉग को कंटिन्यू करेंगे। तो अभी सारे ये लगाने में मसरूफ़ है टेंट, और लोकेशन किसी की डिसाइड नहीं हो रही, और हवा का अंदाज़ा लगा सकते हैं कितनी है यहाँ पे। हवा फुल ऑन चल रही है, और ठंडी हवा चल रही है यहाँ पे। ये देखो, पीछे आओ, पीछे आओ, पीछे आओ, मोबाइल बच गई है। नमकोल कहता है, नमकोल किधर है? मार दिया यहाँ तो उसने, मुझे लग रहा है। नहीं, वो चली गई। मुझे क्या पता, उसने ईंट मार दी है, मुझे तो पता भी नहीं है। तो भाई मैं आपको एक आसान तरीका बताता हूँ, जो नहीं ना वो समझ में आता, उठा के फेंको यहाँ से नीचे उसे। तुमने वो जाके मरना ही है, मैं तुम्हें मारूं पहले। ना मरना नहीं है, ना उठना ही है। टेंट लगाने के बाद 4 घंटे के लिए सो गए थे सारे, ताकि जो है रेस्ट कर लें और फ्रेश होकर उठ जाएं। और अभी तकरीबन 4:30 बजे का टाइम हो रहा है। 12 बजे तक सो गए थे, और 4:30 बजे का टाइम हो रहा है कि उठ गए हैं। अभी शरोज भाई भी उठ के फ्रेश होकर आ गए हैं बाहर, और अब इन 3 को उठा रहे हैं, और ये तीनों जो है ना बिल्कुल नहीं उठ रहे हैं। अच्छा, इनकी नींद देखिए, इनकी नींद इतनी पक्की है कि अभी मैं ज़ोर से भी आवाज़ दूंगा तो ये नहीं उठेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल ज़ुहैब, कोई रिस्पॉन्स नहीं देंगे। उनके पास भी बेशक बोल लो जाके, ज़ुहैब, जुहेब, ना कोई भी रिस्पॉन्स नहीं, कोई इतना से मत नहीं होना। और ज़ुहैब के साथ साथ ये तीनों भी नहीं हिल रहे। जुहेब, कोई भी नहीं। जुहेब, जुहेब। नहीं भाई, ये लोग बहुत गहरी नींद में, बहुत पक्की नींद है इनकी, इनकी नहीं टूटती नींद। इनके सामने भी चीखो, उठ गया भाई ये सब। अब ज़ुहैब को आपको खुद हिला हिला के उठाना पड़ेगा ऐसा। ये तो उन्हें चादर बनाई हुई थी। आंखें खोली है उसने। मोजिज़ा, आत्मा उठ गई है। ये होश आया। भाई क्लैपिंग होनी चाहिए। जुहेब को आवाज दी, उठ के एक ही आवाज पे उठा है। एक 10 आवाज़ दी है। आई है कोई एक भी आवाज़? वैसे कितनी आवाज़ पे उठा है? अभी जो लास्ट आई है, उससे पहले कोई आवाज़ नहीं आई। मैं सोचा था वाकई नहीं आई। इसी तरह सोया रहे और अंधेरा हो जाए। ये दोनों भी आ गए हैं, सामान वगैरह ले आए हैं ये लोग सारा, और ये बाकी 4 बंदे जाना वो फूल लेने जा रहे हैं, क्योंकि रात को उसी की ज़रूरत है, उसके बगैर तो हमारा गुजारा बिल्कुल भी नहीं है। ये थोड़ी सौंफ मुझे भी दो। यहाँ पे तैयारी शुरू हो गई है खाने पीने की। ये लोग यहाँ से सारी लकड़ियाँ वगैरह लेके आए हैं। अब ये लोग लकड़ियाँ काट रहे हैं सारी। ये देखो मेरी पंप एक्शन। यहाँ पे फुल ऑन तैयारी का। ये हमारा चूल्हा है, यार मुश्किल है। और यहाँ पे ये सारे भी फूल भाई ये पूरे तोड़े भर के ले आए हैं। पूरी रात आग जलेगी यहाँ पे। तो
ले आते यार। और जुहैब साहब जो हैं वो चिकन धोने की तैयारी में लगे हुए ये हैं। लाइफ में फर्स्ट टाइम आए हैं। हाँ ये लाइफ में फ़र्स्ट टाइम आया। अब कैंपिंग भी फ़र्स्ट टाइम है। और ये फुल जोर लग रहे हैं यहाँ पे लकड़ी तोड़ने में। यार इकट्ठा ना बेकार। एक मिनट बात सुनो, बात मोटी लकड़ी है, मुश्किल है मुझे लग रही है। और पीछे कर लो इसको, जोड़ में रखो, ये जोड़ टूटेगा। अब जोर से कोशिश करो एक फुल। हाँ एक साथ 1 2 3 या। नहीं भाई कुछ नहीं हो। नहीं फायदा नहीं है। मर्द नहीं है, वो मर्द नहीं है। ओ जज्बाती हो गया। नहीं नहीं हार मान कोई फायदा नहीं हुआ। यार ये हैं कॉल आ रही है किसकी? और भाई किसी की कॉल आ रही है, चेक कर लो। और मैं जो है यहाँ पे जो है टमाटर और सब्जियाँ काटना शुरू कर दी हैं और बस और थोड़ी देर में आग चल जाएगी। और जो है ओ यार ये सबसे ओ ये चेक करो, व्यू चेक करना बस। और ये टॉप ऑफ द माउंटेन है। हम खाना बनाना शुरू कर दिया और सारे यहाँ पे बैठ गए इर्द गिर्द। अब इधर जो है ये पकड़ी में बैठ। टमाटर नहीं ना डाले, फिर डालने लगे। डाल लो टमाटर, हंसना डाल दे। ये भी तो हाँ डाल, सारे टमाटर डालो। ये सिर्फ टमाटर की ग्रेवी बनेगी। तीसरी प्लेट भी डाल दो। पानी वगैरह नहीं डालते? नहीं इसमें पानी नहीं डलेगा, जस्ट चिकन और टमाटर बस। अब तकरीबन जो है ना 5-6 मिनट बाद जो है ना ये गल गया होंगे। उसके बाद बाकी प्रोसेस का माहौल बस चेक करवाओ पहले। टेंट किधर गया? टेंट तो नज़र ही नहीं आ रहा। टेंट एरिया लो, वो है टेंट। पीछे नीचे लाइटें भी ले लो। देखो जो व्यू हमें नज़र आ रहा है ना वो इस कैमरे में नहीं नज़र आ सकता। बिल्कुल, इसमें तो बिल्कुल नहीं पता लगेगा जो हमें नज़र आ रहा है व्यू। मानी वो भाई अली हसन और शरोज भाई खड़े हुए हैं। चांद को भी करो, वो देखो टॉप ऑफ। चलो भाई सालन हमारा रेडी हो गया सारा और सारे खाने के लिए रेडी हैं। अब यार बर्तन शर्तन लगाओ। खीरा भी डाल भाई ये हाँ बल्कि बस खीरा रह गया। प्लीज खाने के दौरान तुम तो चुस्कोरे बन यार। हड्डी है, मजा आ रहा है। और सही मज़े वाली बनी है। बनी किससे है? चिकन, टमाटर, नमक, काली मिर्च, हरी मिर्च और बस इन्हीं चीज़ों से बनी। क्विक नहीं, इन चीज़ों से नहीं बनती। ये सबसे फास्ट तरीका बनाने का, कहीं पे जा रहे हो तो। चलो यार अब बर्तन शर्तन लगाओ। और भूख से तो मेरी खुद की भी आज जान निकल रही है। मुझे बहुत सख्त भूख लगी हुई है यार। मैं वही कह रहा हूँ, खाना लगा लो। हाँ लगाए। वो दो जो पानी लेने गए हैं आएंगे ना, फिर खा लेंगे, वो खैर है। फिर उसके बाद चाय बननी है, उसके बाद वो एक और चीज़ है वो बाद में दिखाएंगे। चलो सारा ढेरिया ही लगा दो सारी। अब जल्दी की ये बस अब खीरे काट लो तो बस शुरू करें फिर। यार तुम्हें छिलका जरूर यार, मेरी तो आंखों में सेक पड़ रहा है। मैं कह रहा हूँ वैसे आके बैठो, प्लेट्स वगैरह यार रखो ज़ुहैब, सामान यार लेके आओ। प्लेट्स रखो, ग्लास रखो। ये मैं देखती उतारता हूँ यहाँ से। अनफॉर्चुनेटली ये मैंने खाना है, किसी को तो मैंने देना नहीं, तो इसलिए नहीं यार थोड़ा सा मुझे भी दे देना प्लीज। मैं आऊँ प्लीज़। क्या थोड़ा सा दे देना, क्या हो गया? खा लेंगे। ओके, अगर आप लड़की होती है और इस ग्रुप में किसी से शादी करनी, बाहर ही करता, बाहर ही आता कहीं। मेरे जैसा मैं लड़की को तो नहीं देखता। मैंने ये कर देना इसमें इसमें। किसमें मुझे चलो भाई यार मोबाइल ऑन करके उठो, गिलास पड़ लिया रात के इस अंधेरे में। पकड़ना। कैसा बना? एंड मजा आ गया। बोतल खोल दो, आपको बोतल डाल दे बस। चलो यहाँ पे हम लोगों ने खाना खा लिया। इन दोनों का हमने वेट नहीं किया। इन और सब एक दूसरे पे अब डालेंगे खाना किसने खाया है। महल सालन फिनिश आधा गिर गया। ओ खांदा पे आज कुत्ता गिरा वाला। आइयो आइयो, फिल्म भी आपने ये सुनाई है कि उधर गिर गया सारा।
उधर बैठो खाना खाओ। चलो यार दे दो इन दोनों को, ये प्लेटों में दो सालन दो, रोटी दो और बोतल डाल के दो। महल भाई अली भाई को क्या कहते सुना खा लिया मनी मैंने उधर ही बोला था इन्होंने कभी भी वेट नहीं करना रोटी। जुहेब ये क्या खा रहे हो? आलू आलू खा रहे हैं आलू पूछ रहे हो। ये तो बहुत पुरानी यादें ताज़ा नहीं हो गई? इस तरह बचपन में मुझे याद है आलू आग के अंदर रख के पकाते थे। सीरियस? हाँ आप करते थे जी। मेरी और मैं जब कराची में था मैं हमने कितनी बार किया आग जला के उसमें बड़ों से मैंने सुना करते थे। आपको क्या लगता है? मेरी और मानी की एक दफा लड़ाई हुई थी आलू की वजह से। ये सारे ही जो है ना कोयलों में आलू पका के चाट मसाला रख के चाट मसाले के साथ जो है ना यहाँ पे एंजॉय हो रहा है। कोयले का टेस्ट है कसम से बड़ा। ये चाट मसाला ठंड लगनी नहीं चाहते। रात का टाइम ठंड होगी, सारे अपने अपने कपड़े निकाल के पहनने लगे हैं, सारे अपनी तैयारियों में लगे हुए हैं और नाश्ते का टाइम हो गया। सादा नहीं मंगवाया पता नहीं तेरा जरा आएगा और खाई। नाश्ता करके आके जाएंगे। नहीं आपका सादा है सर, ये तेरा है मुझे ले वाकई इसमें चटनी कमाल की है, आउटस्टैंडिंग है भाई। और ही सुनी होगी हमने चटनी का ही सारा मजा है। ओके डिवाइड है ना नाश्ते का मजा आ जाना। मैं तो यार क्या चिपचिप तीन ज्यादा पराठे दो आमलेट मैं सब रो रहा नहीं लेट मांग रहे हैं भैया मेरे पे चाय की तलब है भाई, थकान हो गई है बहुत ज़्यादा। मानी शुगर लाइए यार इधर हम लोग के पास चटनी की वजह। ले आओ ख़त्म हो गया और इतने मज़े तक और मंगवा लिया। एक इधर रखो रखो इधर एक गरम है भी। चलो भाई नाश्ता हो गया, मज़ा आ गया आज तो नाश्ते का। अब निकले आ गया, अब सीधा घर जाके ये शॉप होनी है भाई, उससे पहले नहीं करनी। नहीं वो पेट्रोल पंप रुकेंगे, वो मुझे भी जाना है पेट्रोल पंप, एक बस रुकेंगे फिर आगे। बस दिन चढ़ना शुरू हो गया, सुबह होना शुरू हो गई है, बस आहिस्ता आहिस्ता दिन होना शुरू हो जाना। चलो आज शरोत भाई हम भी चलो। चाबी वो है मेरी चाबी, अभी इसमें लेके चले जाते।